हाय गाइस, आज हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं मेरी बेस्टी का पार्सल। मैंने एक पहले भी वीडियो डाली थी जिसमें मेरी बेस्टी ने पार्सल अनबॉक्स किया था। अब उसने मुझे भेजा है एज अ रिटर्न गिफ्ट। तो चलो आज खोलते हैं। तो ये सब नहीं दिखा सकते, सॉरी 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 सॉरी। ये देखिए फ्रेंड्स, ये है पार्सल। ये पूरा पार्सल है। तो अब हम इसे खोलने जा रहे हैं, मज़ा आएगा। तो अभी ये थोड़ा सा फट गया है, लेकिन कोई नहीं, मैं इसी को ऐसे ही फाड़ लेती हूँ। इसको हाथों से भी खोल सकते क्योंकि ये पहले से खोल दिया था मैंने। अब देख लेते हैं वापस क्या है इसमें। अब इसने इधर सबसे पहले एक मुझे गिफ्ट किया है ब्लाइंड बैग। ये रहा। वाओ, मेरे को बहुत खुशी हो रही है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर कट करने का दिया है, तो मैं इधर से कट करने के लिए सिजर। ये रहा। ये इसको ये वाओ डियर। अब लिखा हुआ है कुछ, डियर पैट्रिसिया, थैंक यू फॉर योर सपोर्ट, लव एंड हैविंग सो मच इंजॉयबल मोमेंट्स। वेरी गुड। अब ये देखते हैं इसने क्या बनाया है। इसको हम ऐसे पुल करना है। वाओ, ओ मैंने इसे निकाल दिया। ओ सॉरी, कोई नहीं, मैं इसे वापस डाल दूँगी, मुझे पता ही है मैंने भी बनाया होगा। हाँ, तो इसने लिखा है यहाँ पर गौरी एंड पैट्रिसिया। अच्छा है बहुत ज़्यादा। अब इसके अंदर भी है कुछ। इसके अंदर इसने एक पेंसिल बना के छोटा सा भेजा। ये मेरे को इसका बहुत अच्छा लगता था। ये मेरे को इसकी चीज़ें बहुत अच्छी लगती है। मेरे को ना ये छोटे छोटे पेंसिल हम बनाते थे, हमको अच्छा, मुझे अच्छा लगता था, तो इसलिए उसने भी बना के दिया है। और उसने एक डायरी बना के दिया है पूरा, ठीक है। और ब्लाइंड बैग अभी ख़त्म नहीं हुआ है गाइस, तो अभी भी है उसके अंदर कुछ। अभी एक चीज़ या फिर दो चीज़ है कुछ। अच्छा, इसने एक पेंसिल नहीं, दो पेंसिल बना के दिए है। देखो देखो गाइस, देखो क्यूट है। ये दो दो दो। तो अब हम वो निकालेंगे। हाँ, ये इसके अंदर आई थिंक हो सकता है ब्रेसलेट, क्योंकि इसको टच करने से ही लग रहा है। लेकिन अब एक प्रॉब्लम, हाँ ठीक है, ये रहा। आई थिंक इसमें ब्रेसलेट ही है। इसमें ब्रेसलेट है इसमें। आई थिंक सो इसमें ब्रेसलेट है। ओ, मैं गलत थी, इसका टेक्सचर था, लेकिन इसने बोर्च बना के दिया है। वाओ, पी पी लिखा हुआ है इसमें। वेरी गुड वेरी गुड। इसका तुम्हें अच्छा है अच्छे से। चलो इसको लगा के रखेंगे हम पूरे वीडियो। अब ये रहेगा मेरे इधर लगा हुआ। हाँ, ये रहा। कितनी क्यूट लग रहा है। आप लोगों को नहीं लग रहा होगा, लेकिन मेरे लिए पी है ये। अभी भी इसके अंदर कुछ है। स्टिकर्स स्टिकर्स आई लव स्टिकर्स। एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार टाइप के स्टिकर्स दिए हैं। लब्बू लबू लब लबू लबू लबू। क्रोमी वाला भी दिया है, क्रोमी। हाँ, और और ये वाले दिए हैं। मज़ा आया, मेरे को बहुत पसंद है ये वाला। एक स्टिकर मैं अभी लगूँगी, एक अभी लगूँगी। अभी मैं ये बो लगाऊंगी। ये बो, ये स्टिकर। ओ गिर गया, कोई नहीं, वापस लगा लेंगे।
ये था, ये हो सकता है उसका थोड़ा सा पार्सल के टाइम पे थोड़ा सा ख़राब हो गया हो, क्योंकि ये दोनों बहुत दूर दूर है, वो साउथ में है और मैं नॉर्थ में, तो हो सकता है। मैं इसको ऐसे लगा के रख देते हैं, तो ये अभी ऐसा है, जाने दो उसको, क्या ही होता है। तो अब ब्लाइंड बैग ख़त्म हो गया। अच्छा, यहाँ पर यू गॉट भी है, लेट्स सी व्हाट आई हैव गॉट। ये मैंने इसका हाथों से ही काट दिया, ये खुल ही नहीं रहा मेरे से। आई थिंक इसने एपिक दिया होगा, ऑफ कोर्स मुझे पता है, यू गॉट एपिक, क्योंकि देखो कोई ख़राब चीज़ से थोड़ी ना देगा किसी को, तो इसने एपिक ही दिया होगा ऑफ कोर्स। तो एक ब्लाइंड बैग हो गया, अब मुझे ओपन करना है सेकंड ब्लाइंड बैग, लेकिन ये फ़ोटो ब्लाइंड बैग है। ओके चलो देखते हैं, पहले यू गॉट आज, अब इसको हम यू गॉट को खोलेंगे, क्योंकि पिछली बार यू गॉट की वजह से हमारा पूरा पैकेट फट गया था। एंड आई गॉट एपिक अगेन, इधर खुद लिखा हुआ है अगेन। तो अब हम देखते हैं ये मोज़ाइक, तो अब हम इसे ओपन कर रहे हैं, मज़ा आ रहा है। उसने मेरे को वैसे ही रिटर्न गिफ्ट नहीं है, हम लोगों ने सोचा था एक ही टाइम पे भेजेंगे, थोड़ी सी पार्सलिंग की प्रॉब्लम हो गई और उसका कोई होता है ना कुछ इमरजेंसी आ गया, तो इसीलिए नहीं ले पाए एक साथ, लेकिन कोई नहीं अभी मिल गया। तो इसमें मेरे को 2 मिले हैं, इसको बोला है ओपन इट। अच्छा ऐसे नहीं, कट नहीं करना, इसे ऐसे ओपन करना है। ये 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 वाओ, लेटर। अच्छा, तो लेटर में है, डियर पेट्रिसिया, हाय हाउ आर यू, आई एम फाइन एंड आई थिंक द सेम फॉर यू, थैंक यू फॉर कमिंग इन टू माई लाइफ, हेल्पिंग मी व्हेन आई नीड यू, वी प्लेड शेयर्ड फूड एंड आवर थिंग्स gossip and sometimes fighted with each other, although we fighted, but that doesn't mean that we are not friends anymore, but that means our friendship is bonding. um, then Satvika come to solve our problem. कहाँ पर है प्रॉब्लम, एंड आई हैव दैट फ्रेंड, बट you are not just a friend, you are the person who supported me when I am in hard time. I miss you so much now, and my currently wish is to come to Udhampur, and the letter you have sent was remindable, heart touching, emotional, and happy and exciting moment for me. I hope you love this letter. Your bestie Gauri Krishna. ये मैं बचा के रखूँगी। हाँ, तो ये पेपर था, इसको मैं फेंक दूँगी। और अब ये है सीक्रेट फोटो, इसमें देखते हैं क्या हो सकता है। इसको इसने बस फोल्ड करके निकाला। इसमें इसने पिक्चर दी है, ये वाली पिक्चर हमारी दिवाली की थी, ये मैं, ये गौरी, यद्दू, तो क्यूट है। ठीक है चलो, तो अब हम, ये हो गया ये वाला ब्लाइंड बैग ख़त्म, और अब इधर लिखा हुआ डोंट टच इट पैट्रिसिया, इट पैट्रिसिया फॉर श्रीहान है, कौन सी इंग्लिश है, जाने दो मेरे को क्या। अब इसमें भी क्वेश्चन मार्क बना के रखा है, तो ठीक है चलो अब देखते हैं, ये निकल ही नहीं रहा मेरे से। अच्छा, इसको ऐसे खोलना है, आई थिंक सो ऐसे ही खोलना हो सकता है। हाँ, इसमें है क्या, मुझे बस निकाल दो, इतना पैक किया है इसको,
कलरिंग बुक। वाओ कितना क्यूट है। वाओ ये बेस्ट है, ये बहुत अच्छा है, ये बहुत अच्छा है कलरिंग बुक। अब ये आई थिंक ख़त्म हो गया है, बच्चे कर लेते फाड़ के। नहीं अब ये ख़त्म हो चुका है। अब ये बाकी है, ये आई थिंक इसमें एक टेप है क्योंकि इसका टेक्सचर वैसा लग रहा है। मेरा गैस सही था, एक टेप है। मेरा फेवरेट कलर ये वाला ब्लू, मेरे को बहुत पसंद है, ये वाला शेड मेरा बेस्ट, मतलब मेरे को बहुत पसंद है ये वाला शेड है। अच्छा पार्सलिंग में थोड़ी सी खराबी आ गई होगी, लेकिन इसने मेरे को ये भेजा है। रुको अच्छे से दिखाते हैं। पेंसिल कलर्स 6 शेड्स वाला। इसने मुझे एक ब्रेसलेट दिया है। देखो कितना एस्थेटिक है, देखो कितना एस्थेटिक है। इसका ऐसे खोलते हैं। अभी मैं इसको पहनूंगी। ये वैसे मेरे हाथ में नहीं आ रहा। रुको इसको खोलते हैं और इसको पहनते हैं। ये वाला वैसे मेरे हाथ में नहीं आता, लेकिन ठीक है चलो, मेरे हाथ में कुछ भी नहीं आता है। तो ये वाला बहुत क्यूट है, तो इसको मैं अभी पहन के रखूँगी इस वाले बोर्ड की तरह। जैसे बोर्ड उल्टा हो चुका है, कोई नहीं, मैं तुम्हारे बोर्ड की मरम्मत करूँगी बाद में। हाँ तो ये ख़त्म हो चुका है, अब है मेन शो टाइम। इसने मेरे को एक वो दिया है नेकलेस, हाँ आई थिंक, हाँ नेक पीस, एक नेक पीस दिया इसने। बहुत क्यूट है ये, बहुत एस्थेटिक भी है। देखो ये वाला डिज़ाइन अभी बहुत ट्रेंड में चल रहा था, मैंने नहीं लिया, लेकिन अब मेरे को मिल गया नेकलेस। रुको इसको थोड़ा सा, मेरे को ये उलझ गया है। पार्सलिंग में होता है, मेरे को उसने सही से ही दिया होगा, पार्सलिंग में थोड़ी सी गलती हुई होगी। मैंने गलत कर लिया आई थिंक। ये देखो सेम हो गया। सो मुझे इतना ही था। तो गाइस मेरे को मिला है एक बोर्च, एक नेकलेस, एक ये ब्रेसलेट, एक पेंसिल कलर, टेप, कलर बुक, लेटर, पिक्चर, स्टिकर्स और एक कार्ड, मतलब एक डायरी। सो बाय गाइस, आज के लिए इतना ही।